आपके पास टेक्नो कैमन 30 या 30 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप डायल पैड का साउंड टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं कि जो भी आपका डायलर है यहाँ पे साउंड आ रहा है, तो अगर ये साउंड आ रहा है तो इसको ऑफ करने के लिए आपको जाना है सेटिंग पे। इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाना है आपको और इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है हैप्टिक एंड साउंड का। इस पे जाने के बाद आप यहाँ पे डायल पैड टोन को बंद कर देंगे। यहाँ पे और भी साउंड के ऑप्शन है, आप चाहो तो इनको भी बंद कर सकते हैं, जैसे कि स्क्रीनशॉट का साउंड, डिलीट साउंड, स्क्रीन लॉक साउंड, ये सब। फिलहाल के लिए मैंने डायल पैड साउंड बंद कर दिया है। अब यहाँ पे आप नंबर डायलिंग करेंगे, कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, साइलेंट तरीके से डायलिंग हो रही है। और रही बात वाइब्रेशन की, तो ये वाइब्रेशन अलग होता है, आप वाइब्रेशन को भी बंद कर सकते हैं वैसे तो। इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।